अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, असां पहुँच चुके हाँ हाजी अकरम कचेला साहब के डेरे ते उन्होंने फार्म ते। हाजी अकरम साहब एक फार्म बनाए, असां उस अज मौजूद हाँ तो साढ़े नाल चाचा मोहम्मद हनीफ मौजूद हैं जो कि दुआबा पिपला तो ताल्लुक रखी हैं। इस टाइम इस फार्म पर काम करेंगे पैने, इस टाइम इज मैनेजर समझो कि एज ए मैनेजर का काम करेंगे पैन। असा जो तो पूरी तफसील के साथ इस फार्म पर किस किस्म की गायें तो किस किस्म के कारोबार शुरू किया है और उनका क्या मिशन है। अस्सलाम वालेकुम चाचा। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। चाचा जी सतवा कोल केड़ी नस्ल दी इत्थे गाय मौजूद है? भाईजान बलैती गाय मौजूद हैं जी, उसके अलावा अबलक मौजूद हैं। अबलक जी ते साहिवाल भी त्रै किस्म के मौजूद जी। ठीक हो गया। ते तकरीबन इस फार्म बनाए कितना अर्सा हो गया? कि तकरीबन 3 साल हो गए। 3 साल हो जी। गए। ते थाने ते आए कितना अर्सा हो? ये साल होया जी। साल हुए जी। ते इस टाइम फार्म दी के पोजीशन तो के हाल वे दे पे? अल्लाह का शुक्र है जी, बेहतर है जी। सही। अल्लाह ताला दा अगू ते मेहरबानियां फरमावे। ये हाल तो बहुत बेहतर है जी। कितना एक दूध दे एक टाइम दा थोन दिने बिन गाय? दूध जी तकरीबन पहले तो ज़्यादा जी, तकरीबन 3 मन दूध वेंदा है। सही। इस टाइम साल दी गायें सूई हुई हैं सही। ते 50 किलो 55 किलो सारा दूध वेंदा। इस टाइम कितनी गाय मौजूद हैं इत्थे? गायें जी सारियां तकरीबन 14 गायें जी। 14 गाय। बाकी जी सारे जे फल शाल थे कोई मल्लू मोड़ चो गड़ियाँ अच्छा नहीं ले आओ। जी जी सही। 5 वो मौजूद हैं। एक वार्ड का मसला बनाया था जी। सही। पहले असा किला ते बधी हुई ठीक हो गया। बाद उसके बाद असा जी हवेली बनाई है ना जी। सही। ये इनको भाई चलो सारियां थोड़ी खुलियां हो वैसे अगे जो बधी हुई हैं एक सारे 11 जानवर 12 जी। सही। तो वो असा खुरानी ते लंबियां बधी हुई हैं। जल्ले मैं आया ना जी तो मैं हाई साहब ने आख्या भाई हवेली बना ले। सही। उस वास्ते हवेली बनाई है तकरीबन एक कनाल की चाहते। सही। 1.5 कनाल की चाहते ये हवेली बना ली तो सानू बात अलहदा भूं वाला कमरा बना लेता हूँ तो ये माशाल्लाह सारे जिन्हें किले ते बना लेता भाई। ये सारियां खुलियां डुलियां थोड़ा जहा खुला किया से ना जी, इन्हों की बेहतरी आ गई है खुला करने के बस हाई साहब बैठा भाई इन्होंने ज़्यादा बेहतरी आई। उन्हें सू होर बस किले की जात सारी हवेली फेर दी है भाई तां इन्हों हिसाब होर ठीक हो वही। एक गंद को जड़ा तो भाई ज़्यादा करे नहीं सही इत्थे भी जो खुलियां फिर तो इन्होंने थले सफाई हो सी बेहतर हो सी भाई। ठीक है। ते चारा वगैरह इस ग्राउंड पेंदे जी जी उत्ते सिर्फ छुड़ियां लानियां नहीं जी। वो चारे दी परू वास्ते परले पास साइड से झा बनाई हुई सी जी। अजय इन्होंने खुला कौन से कीता सही, लेकिन फिलहाल इन्होंने कोई दरवाजे लगने। ठीक है। उस तो बाद असा इन्होंने सारे खुला कर देता ते जेड़े ये काम शुरू करना चाहते हैं जी उन्होंने थोड़ा तकरीबन कितना एक पैसा लावें तो एक चंगा फार्म चला सकते? तकरीबन एक गां की कितनी कीमत हो सकती है, मतलब कम से कम इतनी गां की? 2.5 लाख तो चाह के जी भाई जान 2.5 लाख तो 3 लाख तक जी गाय लेना पे इस टाइम भाई साहब ने जी बिल्कुल जी। तो इस तो ज़्यादा कीमत वाली हैं 5-5 लाख तक की हूँ। भाई साहब उस जड़े संगी ने दोस्तों ने फोन किया है मैंने एक 5 लाख वाला जानवर बोल लो। सही जी हाँ। लेकिन 2.5 लाख तो 3 लाख तक अपने चौक करके जी। तकरीबन एक बंदे के अंदर कितनी एक गाय रखनी चाहिए एक फार्म से? ये तो नहीं आखा माई सकता जी, ये तो हम बंदे दे करोड़ नाले जी। मेरे बच्चे ने माशाल्लाह सही, मेरे 2 बच्चे जवान वो करोड़ नाले ते 29 जानवर हैं मेरे को। सही। इस कितने बंदे तो देखभाल करने पे इतने जी असा जी 2 बच्चे एक मैं जी घा कपन तो मैं आप लोग ही तकड़ा जी। ठीक 29 गाय दा जी जी माशाल्लाह माशाल्लाह जी। ते चाचा साहब भूलिए तो चंगे भले तकड़े लगदे हैं ते कुछ चाचा तालिबान नाल ताल्लुक शरब तो नहीं? नहीं अल्लाह ताला माफी दे क्योंकि चाचा दा होलिया यानी कि जुल्फां ते उत्तेड़ी टोपी रखी हुई ने सिंधी टोपी जी जी बिल्कुल ते होलिया मुच्छा चाहते मैं शायद को नहीं बस जेड़ा है ना मैं को चाचा को असल इन्होंने आजकल हुकूमत दरान दी जरूरत काई नहीं आजकल है भी है ना चाचा मुझे होलिया शोलिया मुझे यार नहीं जी बस सारी अपनी रूटीन ये रहते मियां वाली दी जी। सही है। अच्छा ये उस मियां वाली इलाके तलक रखना तो उस सकाफत ट्रेडिशन जी चलती पी उस तरह तो लाजमी वाले असर होंगे। असा चाचे का बहुत बहुत शुक्रिया अदा कर चाचा मोहम्मद हनीफ साहब का उन्होंने टाइम दिता है। इस टाइम गाय वास्ते पट्ठे कपींदे ध्यान अस पहले डेरे ते आया तो मौजूद कोई ना
असां वटि इन्हां खे नहीं कोई मसला नहीं, तुसां आओ वीडियो शूट करो। तो हुण इन्हां चाचो रा वहण है, असां चाचो का बहुत बहुत शुक्रिया अदा कर असां अपना कीमती टाइम कर दे। तो सारे हाँ जी दोस्तों, जेह्ड़े ते मैं पहली शूटिंग तो बाद घर वाले आने अज पहली त्यार आई तो बहुत ही मज़ा आए तो बहुत इंजॉय किया। तो उम्मीद करने कि वीडियो तुहानू पसंद आसी। तो जवेद खान आज तैं क्या महसूस किया है? बड़ा अच्छा महसूस किया है। तो बहुत मेहरबानी जनाब, एक तो चाचा हनीफ दा जेड़ा साल कीमती अपना टाइम देता बेचारा, वो पता नहीं क्या जाते मेरे ख्याल पट छड़े कभी दा।